So people are coming, life, okay, perfect, cool. Good morning. Good morning, everybody. It's a historical moment. So everybody, I want everybody to be there. Yes, we are going to start soon. Hi, everybody. Good morning. We are going to start soon this session, and I'm turning off my comment section. I'm going to turn out. Yes, Bali sir will be there soon. Waiting for Bali sir. Okay, Bali sir is here. So good morning everybody, and I hope aap sab log theek honge, ghar honge, safe honge, aur jaise ki main apni har live video mein kehta hu, stay home, stay safe, bahut mandatory si cheez hai, aur aap log ek dusre ka dhyan rakh rahe honge. So coming back to behind the scenes, we are talking about behind the scenes, and today is our first episode behind the scenes. And I wanted to start this with a bang. And a guest for today's evening is nothing short of a fire icon. He's a visionary man. He is supremely talented. I know a lot of his fans don't know behind numerous awards, all the stage performances. He's a crazy man. He's a simple man. Yes. I'm talking about, and who give sochne ki himmat, sochne ki himmat, not only in India but to the whole world. And I'm gonna hurry to get our today's guest of the evening, one and only the king of network marketing, the god of network marketing, and a visionary man, managing director of Vestige, Mr. Gautam Bali sir. So I'll take him live. I know fans can't wait. I'll take him live. Wait. Good morning, sir. Hi, good morning. Good evening, and a very, very good morning to all of you. Since this is an evening session, that's why I wish good evening first. But definitely, good morning to hamesha rahegi, kyunki jab jaago tabhi savera hai. Good morning, sir. Aaj ek aur nahi, as always. And sir, bahut bahut welcome aapka pure youth, pure India and pure Vestigians ki taraf se. And aapko aur sabhi Vestigians ko aaj 16 years, massive 16 years jo humne aaj complete kare, uski taraf se dher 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 sari badhaiyan, sir. Thank you so much, Dikshant, and thank you so much, sare log jo is time pe is session ko sun rahe hain, dekh rahe hain. It's my pleasure and my honor to be over here. So it's a first episode of Behind the Scenes, sir, and we are glad ki aaj aap first episode aap karne aaye hain. Aur sir, start karte hain pehle question se. And sir, aaj Vestige ko 16 years ho gaye hain, 16 massive years ho gaye hain. तो जब आपने Vestige को शुरू किया था सर, 16 इयर्स और इतनी सक्सेस सर, तो उससे पहले क्या सोच थी और आज Vestige को लेकर क्या सोच है सर आपकी? That's a very very tough question indeed. Vestige की पहले मैं इसकी जो स्थापना हुई, इसकी जो हमने फाउंडेशन रखी, उसके बारे में मैं पहले बात करना चाहूंगा, और आगे की वक्त की क्या सोच है उसके बारे में डेफिनेटली आई विल कवर दैट क्वेश्चन ऑल्सो एंड गिव a reply which should satisfy you. You know, aap sab jante hain ki mujhe aaj ke din pe 35 saal se zyada ho gaye direct selling mein. Direct selling bahut alag alag dhang ki hai. Even pharmaceutical selling is also direct selling. Even jo aqua guard ya water purifiers ya aise kuch bechte hain, that is also called direct selling. Yani ki direct selling jahan pe log directly customer ke paas jate hain. To maine lagbhag 12 saal pharma mein direct selling ki.
तो वन टू वन लोगों के साथ कॉन्टैक्ट कैसे बिल्ड किया जाता है, प्रोडक्ट नॉलेज के साथ उनको कन्विंस कैसे किया जाता है, रिलेशनशिप कैसे बिल्ड करते हैं, वो मैंने वहां पे उसमें सीखा। और मेरी पहली कंपनी थी फाइजर, जो आज मेरी सफलता है, वो वहां पे जो मुझे ट्रेनिंग मिली, मैं उसी को श्रेय देना चाहूंगा, अ ग्रेट ऑर्गेनाइजेशन। उसके बाद जब इंडिया में डायरेक्ट सेलिंग शुरू हुई, तो एक बहुत बेहतरीन कंपनी जिसका नाम मोदी केयर है, उसका मैं एक हिस्सा बना। वहां पे मैं डिप्टी मैनेजर ट्रेनिंग था, फिर मैं वहां पे नेशनल सेल्स हेड बना। तो 1996 में जब नेटवर्क मार्केटिंग के बारे में कोई नहीं जानता था, तो मैं एक वो व्यक्ति था जो जिसने पूरा देश भर में लगभग 2.5 से लेकर 3 साल तक ट्रैवल किया, लोगों को वन टू वन प्लान शो किए, होम मीटिंग्स की, क्योंकि लोग मीटिंग्स में आना नहीं चाहते थे। जैसे बिजनेस बिल्ड हुआ, तो उसके बाद हजारों ऑन स्टेज प्लान शो किए, हजारों प्रोडक्ट ट्रेनिंग्स की, लीडरशिप ट्रेनिंग्स की, लोगों को एक बहुत सफलता के मुकाम पे लेके गया। किसी कारण से द कंपनी वॉज वेरी गुड एंड स्टिल इज डेफिनेटली वेरी गुड, पर मेरा थॉट प्रोसेस कुछ अलग था। आई लेफ्ट दैट कंपनी, जॉइंड अनदर कंपनी, स्टार्टेड अ डायरेक्ट सेलिंग डिविजन फॉर देम, आई वॉज अ वाइस प्रेसिडेंट ओवर देयर। लगभग 2 साल काम किया, वहां पे मजा नहीं आया, क्योंकि मैं हमेशा से, शुरू से, लोगों के साथ ग्राउंड लेवल पे जुड़ा रहा, तो लोगों की जो फीलिंग है, लोगों की एक्सपेक्टेशंस क्या है कंपनी से, कुछ बड़ी एक्सपेक्टेशंस नहीं होती थी, बिल्कुल छोटी सी एक्सपेक्टेशंस होती थी, अगर कंपनी उनको मीट कर ले, सो दे ऑलवेज यूज्ड टू बी वेरी हैप्पी। बट अनफॉर्चुनेटली वहां पे हम वो सब नहीं करा सके। देन आई मूव टू मलेशिया फॉर अ शॉर्ट व्हाइल। उसके बाद एक मलेशियन कंपनी का मैं चीफ मार्केटिंग ऑफिसर था इंडिया में, उसका इंडिया ऑपरेशंस लॉन्च किए, और फिर से वही काम किया, जीरो से लेके फिर कंपनी को बनाया, नए नए लोगों को ला के अपने कमरे में बैठा के मार्केटिंग प्लान दिखाया। मुझे याद है एक बारी कमर्शियल स्ट्रीट पे हमारे जो वहां पे डिस्ट्रीब्यूटर्स थे, उनके साथ लेके हम ब्लिट्स वर्किंग करने गए, मार्केट में जो हमें लोग मिले उनको हम अपना विजिटिंग कार्ड दे और उनको शाम को 7 बजे की मीटिंग में बुलाए। तो इस प्रकार से उस कंपनी को भी मैंने बिल्ड किया अपनी टीम के साथ। फिर 2004 के बिगनिंग में लगा कि शायद वो इंडिया को ना समझ सके, क्योंकि इंडिया एक बहुत विशाल देश है और यहाँ के लोगों की सोच बिल्कुल अलग है। मैं कहूंगा इंडिया इतना विशाल देश है, जिस एक देश के अंदर मेरा ख्याल से यूरोप के कम से कम अगर आप 30 देश मिला लो, तो उससे भी बड़ा हमारा इंडिया है। अल्टीमेटली यही सोचा कि एक कंपनी, दूसरी कंपनी, तीसरी कंपनी के अंदर नौकरी की, तो लोगों ने ये सोचना शुरू कर दिया कि मैं तो प्रोफेशनल हूं, जहां कुछ अच्छे ज्यादा पैसे मिलेंगे शायद छोड़ के चले जाऊंगा। उनको ये भावना नहीं थी कि मुझे इस इंडस्ट्री से कितना प्यार है, राइट? मैंने एक चीज पहचान ली थी कि अगर दुनिया का सबसे नेक काम है तो वो है डायरेक्ट सेलिंग, जहां पे एक आदमी अपना तजुर्बा, अपनी नॉलेज, अपना वक्त, सब कुछ दूसरों के साथ लगाता है ताकि उनको सफल कर सके। तो जब ऐसा ना हुआ तो हमने कहा कि कब तक दूसरों पे उंगलियां उठाएंगे, खुद पे, अपने आप पे उंगली क्यों ना उठाएं, हम करके दिखाएंगे जो हम करना चाहते हैं। कन्वर बीर सिंह की, दीपक सूद जी की भी सोच हमारे साथ बिल्कुल मिलती थी, हम एक कंपनी में साथ काम करते थे। तो वहां से शुरुआत हुई एक सोच की, जो थी वेस्टीज, राइट? हम लोग बहुत यंग थे, आई वॉज वॉट 42 दैट टाइम, राइट? कन्वर, दीपक मेरे से काफी छोटे हैं, तो बहुत एक्साइटमेंट हमारे अंदर थी कि डिस्ट्रीब्यूटर फ्रेंडली कंपनी बनाएंगे, डिस्ट्रीब्यूटर की बात सोचेंगे, उनके कंधे के ऊपर हाथ रखेंगे, उनके साथ दिन रात काम करेंगे, कभी किसी को ना नहीं करेंगे। तो उस थॉट पर हमने वेस्टीज को बिल्ड किया, मार्केटिंग प्लान को इंजीनियर कर सके, क्योंकि लोगों की जरूरतों के बारे में हमें पता था। मेरा ख्याल से आज जो हमने आत्मनिर्भर सक्सेस प्लान निकाला है, वो भी लोगों की जरूरत को समझते हुए हमने उसको निकाला है। तो उसके करके वेस्टीज की शुरुआत हुई। समय बहुत मुश्किल था, क्योंकि लोग विश्वास नहीं करते थे कि 600 रुपए के मार्केटिंग प्लान में कोई करोड़ों या लाखों कमा सकेगा। पर exactly, हमने करके दिखाया, हमारे लीडर्स ने करके दिखाया, और धीरे धीरे लोगों का विश्वास वेस्टीज के प्रति बढ़ता रहा कि बहुत बेहतरीन कंपनी है, बहुत बेहतरीन प्रोडक्ट्स हैं, बहुत बेहतरीन सर्विस है। तो जैसे हम कॉन्टिन्यूसली ग्रो करते रहे, अलग अलग प्रकार के लोग जो बाकी कभी नेटवर्क मार्केटिंग में सफल नहीं हुए थे, जब वेस्टीज में वो अपार सफलता पाने लगे, तो मेरा ख्याल से जो बाकी कंपनीज में भी लोग थे, उनकी भी आंखें खुलने लग गई, उन्होंने भी अपना जो रुझान है वो करना शुरू किया वेस्टीज।
जब वो हमारे परिवार में आए उनको बहुत अच्छी फीलिंग लगी, बहुत अच्छी उनकी सक्सेस मिली, उसी के करके इतना बड़ा कारवां बन गया। सोच यही है, जैसे हमारा इस टाइम का विजन है कि 2025 में इंडिया के अलावा 50 देश 20,000 करोड़ का टर्नओवर, दुनिया की टॉप 10 डायरेक्ट सेलिंग कंपनीज। ये बात टर्नओवर की नहीं है, आप ये सोचो जो खुशियां हम इंडिया में ला चुके हैं, खुशियां जो हम नेपाल बांग्लादेश में ला रहे हैं या बाकी जगहों पे ला रहे हैं, दुबई वगैरह में, जहां पे अपने घर छोड़ के लोग जाते हैं वहां पे काम करने, साल में एक बारी 15 दिन के लिए अपने घर वापस आते हैं, अपने बच्चों को सिर्फ 15 दिन, अपने माँ बाप को सिर्फ 15 दिन साल में मिलते हैं। हमारा प्रयास यह है कि हम उनको आर्थिक आजादी दें ताकि उनको वहां पे ना रहना पड़े, अपने घर में बैठ के वो पूरे दुनिया में बिजनेस बिल्ड कर सके। हमारा एक्चुअल जो विजन है, जो पर्पस है, हम 50,000 करोड़ की कंपनी हो, 1,00,000 करोड़ की कंपनी हो, वो मायना नहीं रखेगा, वो शायद कभी इतनी खुशी नहीं देगा जो खुशी मिलेगी जब लोगों की लाइफ चेंज होती है। आज के दिन जब लोगों ने जो आत्मनिर्भर सक्सेस प्लान देखा, उसके बाद इतने मुझे फोन आ रहे हैं, कई लोगों के मैसेज आए कि सर इसको सुन के मैं रो पड़ा, राइट, और मैं रो भी रहा था, हंस भी रहा था, क्योंकि ये खुशी के आंसू थे। सो दैट इज अवर पर्पस कि हम लोगों के जिंदगियों में ज्यादा से ज्यादा खुशियां ला सके। इवन वी वॉज लाइक आज से 2011 में जब वर्ल्ड कप हुआ था सर, तो जब धोनी ने छक्का मारा था तो ही वॉज लाइक कि हम लोग डांस कर रहे थे, खुश थे। बट जब आपने अनाउंस किया 9 incomes, हम लोग सेम वही चीज फील कर रहे थे जो 2011 में जब धोनी ने छक्का मारा था। तो आज एक और छक्का लगाया, बट आज गौतम वाली सर ने मारा है। सो सर, यस सर, दिस हैज बीन मेड ओनली सो दैट आज के दिन पे जो लोगों को प्रॉब्लम है, यू नो, आज मैं शाम को जब घर पहुंचा तो मेरे को एक मैसेज आया, एक हमारी डिस्ट्रीब्यूटर जो पूना में है, मेरा ख्याल से उन्होंने लगभग 8 या 10 साल पहले वेस्टीज को करना बंद कर दिया था, बिजनेस बिल्ड नहीं कर रही थी, रेगुलर प्रोडक्ट यूज कर रही थी, एंड शी वॉज अ स्कूल टीचर। आज 10 साल के बाद उनका मेरे को मैसेज आया कि मैं वेस्टीज को फिर से शुरू करना चाहती हूँ, क्योंकि मैं एक स्कूल टीचर थी बहुत अच्छे स्कूल में, बट हमारे स्कूल जो है वो टोटल ऑनलाइन जा चुके हैं, तो इसीलिए अब मेरी नौकरी नहीं रही। एंड बिलीव मी, शी इज फ्रॉम अ वेरी अफ्लुएंट फैमिली, बड़ी अच्छी फैमिली के हैं, पूरी दुनिया उन्होंने घूमी हुई है, बट द पॉइंट इज वो रियलाइजेशन स्टक हुई कि इतने बेहतरीन पढ़े लिखे लोग लाइफ के इस एंड में अगर उनकी नौकरी चले जाए तो क्या करेंगे। सो ये जो आत्मनिर्भर सक्सेस प्लान इसलिए लाया गया है क्योंकि लोगों को, मेरे को नहीं लगता अगले 2 साल किसी भी कोई भी कंपनी इंक्रीमेंट देगी, कोई भी कंपनी बोनस देगी, पर खर्चे तो कम नहीं होंगे। COVID-19 के टाइम पे, लॉकडाउन के टाइम पे आपको पता है महंगाई कितनी बढ़ गई है, राइट? अब अगर महंगाई बढ़ गई है तो लोगों के खर्चे कहां से पूरे होंगे, अपने लाइफस्टाइल कैसे मेंटेन करेंगे, अपनी जिंदगी को कैसे चलाएंगे। तो उसी के लिए हम स्पेशल ये लेके आए हैं कि डायरेक्टर बोनस पे जो हमारे ब्रॉन्ज डायरेक्टर हैं, जिनको 10,000 करने में समय लगता था, वो जल्दी से जल्दी उसको कर सके और जल्दी से जल्दी इनकम पा सके। ब्रॉन्ज डायरेक्टर के लेवल पे हमने 4% का क्लब इसलिए बनाया ताकि उनके पॉइंट्स शेयर होते थे विद सिल्वर, गोल्ड, स्टार, डायमंड, क्राउन, एवरीबॉडी। आई सेड, बट ये लोग हैं जो हमारे एक्चुअल जो कर्नल्स हैं, हमारे मेजर एंड कर्नल्स को अगर हम उनको सुरक्षित कर देते हैं तो पूरी की पूरे जर्नल्स भी सुरक्षित रहेंगे। दैट्स द रीजन वी क्रिएटेड दिस एंटायरली न्यू डिफरेंट थिंग सब लोगों के लिए। ट्रू सर। सर, कमिंग बैक टू सेकंड क्वेश्चन, वो भी इसी से रिलेटेड है, आपने बहुत हद तक बता भी दिया है सर। जैसे कि वी ऑल नो दैट वेस्टीज इज डूइंग वेरी वेल लाइक इन इंडिया, और अगर बाहर की भी बात करें तो वेस्टीज में आज की डेट में इंडिया में लोग सफल हैं, और इंडिया में ही नहीं, इंडिया से बाहर भी वेस्टीज ने ये चीज प्रूव करी है और लोगों को सफल बनाया है। तो कमिंग बैक टू आत्मनिर्भर वाले पॉइंट पे सर, कि बहुत सारा ब्रेनस्टॉर्म हुआ होगा सर इसको बनाने में, और आज आपने 16th ईयर, आज हम लोगों ने 16 ईयर्स कंप्लीट करे हैं, और आज आपका क्या थॉट प्रोसेस था सर
इसको लेकर 16 इयर्स पे जब आपने आत्मनिर्भर प्लान लॉन्च किया, वो भी दिसंबर तक के लिए सर? सर देखिए, थॉट प्रोसेस यही था कि जो ये कठिन टाइम लोगों के लिए है, उस टाइम के अंदर हम लोगों के साथ कैसे खड़े हो सकते हैं और उनकी उनको सेल्फ रिलायंट, जिसे हम आत्मनिर्भर कहते हैं हिंदी में, उनको सेल्फ रिलायंट कैसे बना सके, राइट? वो हमारा प्राइमरी थॉट था। इसको बनाने के लिए हमने बहुत सोचा। COVID-19 के टाइम पे जब लॉकडाउन हुआ था, मैंने, कन्वर दीपक ने स्पेशल पासेस बनवाए थे और घर में जा नहीं सकते थे, क्योंकि घर में गए तो घर वाले डरते हैं कि कहीं इन्फेक्शन ना आ जाए, राइट? तो हम तीनों लॉकडाउन के टाइम पे हम जाया करते थे ऑफिस में और पूरा का पूरा दिन बैठ के वेरियस सिनेरियोस बना के पिछले मंथ्स में, 4 महीने 6 महीने में लोगों का जो वॉल्यूम हुआ था, कितने क्वालिफाई किए थे, कितने इस लेवल पे लोग हैं, उनका कितना चेक बने था, अगर ये पूल हम शुरू करेंगे तो इसके अंदर पॉइंट वैल्यू क्या जाएगी, एक ब्रॉन्ज डायरेक्टर का चेक कैसे डबल होगा, सिल्वर डायरेक्टर के चेक को हम 25,000 से लेके 30,000 पे कैसे लेके जाएंगे। इवन आप मानेंगे नहीं कि संडे के संडे भी हम पूरा का पूरा दिन सुबह 9 बजे से लेकर रात के 7-7:30 बजे तक बैठे रहते थे, जस्ट वर्किंग ऑन दीज थिंग्स। आज इसके बारे में लोग इसको पसंद करेंगे, ये हमें पूरा विश्वास था। और आप मानेंगे नहीं कि इस चेंज के बारे में हमारी कंपनी में 3 लोगों के अलावा किसी को नहीं पता था, वो कन्वर, दीपक और मैं। इसकी जो आज प्रेजेंटेशन होने के आधे घंटे पहले ये प्रेजेंटेशन में डाला गया था, बिकॉज वी वर मेंटेनिंग अटमोस्ट सीक्रेसी, राइट? और हमें पूरा विश्वास था कि लोगों को ये जरूर पसंद आएगा। पसंद इसलिए आएगा क्योंकि हर लेवल पे इनकम बढ़ी है, यू नो, बोनस जिसको हमने बिजनेस बिल्डिंग बोनस किया है, उसके अंदर जब डायरेक्टर्स ब्रॉन्ज डायरेक्टर्स नहीं रहे, राइट? सिल्वर हुआ, जो ब्रॉन्ज डायरेक्टर्स हमारे कम से कम 32,000 के आसपास क्वालिफाई करते हैं, राइट? जब वो वहां से जाएंगे, वहां पे पॉइंट वैल्यू बढ़ेगी। हमने लीडरशिप बोनस के अंदर एक्स्ट्रा बढ़ाया, हमने बढ़ाया इवन इन द ट्रैवल फंड। ट्रैवल फंड कहां से शुरू होता है? सिल्वर डायरेक्टर। एक जगह पे ब्रॉन्ज डायरेक्टर को हमने ब्रॉन्ज डायरेक्टर बोनस दे दिया, राइट? और दूसरी जगह सिल्वर जो है उनका हमने ट्रैवल फंड भी स्ट्रॉन्ग कर दिया, उनका लीडरशिप बोनस भी स्ट्रॉन्ग कर दिया। तो आज सुबह से बहुत घबराहट थी, सही बात बताऊं कि आज सुबह 5:36 में मैं उठ चुका था, राइट? और एक्साइटमेंट थी कि जाएं ऑफिस, पहले तैयारी करें, कहीं कुछ गलती ना हो जाए। क्योंकि देखिए, अभी मैंने पीछे देखा था, अभी से 1 घंटा पहले लगभग 2.5 लाख व्यूज हमारे YouTube के उस वीडियो पे आ चुके हैं, राइट? That's amazing. जब हम रन कर रहे थे तब 1,27,000 व्यूज हो चुके थे। एट एनी गिवन टाइम और पॉइंट ऑफ टाइम दे वर राउंड अबाउट 87 पीपल, दोज हु वर लाइव एंड ऑनलाइन। अब पूरा देश जो इसको देख रहा है, ये तो सिर्फ YouTube की बात कर रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं Facebook के ऊपर लाइव अलग चल रहा था। सो उस एंटायर चीज के अंदर कहीं कोई गलती ना हो, वो सबसे बड़ी टेंशन थी। Why? क्योंकि आज हमें सिर्फ हमारे वेस्टिजेस नहीं देख रहे थे, आज हमारा कॉम्पिटिशन भी हमें देख रहा था, क्योंकि मार्केट में हर एक को ये हवा थी कि 2 जून को वेस्टिज कुछ करेगी, और क्या करेगी वो किसी को पता नहीं था, क्योंकि उनको कभी पता ही नहीं होता कि वेस्टिज कर क्या जाती है। तो दैट वाज अ बहुत बड़ा स्ट्रेस भी था, क्योंकि हमारे लोग जो हम पे विश्वास करते हैं, हम नहीं चाहते दे शुड बी लेट डाउन, कोई ग्लिच हो। एक्साइटमेंट जरूर थी, क्योंकि इस चीज को डिजाइन किया है तो लोगों की जो खुशी लोगों को मिलेगी, जो उनकी उम्मीद कि किरण जागेगी इस टफ टाइम के अंदर, जहां पे लोग हताश हो रहे हैं, निराश हो रहे हैं, राइट? वी वर वेरी वेरी एक्साइटेड। और जैसे ही हमने इसको अनाउंस किया, आप मानोगे नहीं कि मॉनसून में क्या बरसात होती है, जो आज बरसात पे कमेंट्स की खट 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 खट, इतनी स्पीड से लोगों के कमेंट्स आ रहे थे कि हमने कहा जो हमने इतनी मेहनत की कि लोगों को हम दे सके,
वो हमारी सफल हुई। और उसके बाद शाम को भी आज मेरे पास बहुत फोन आ रहे हैं, अभी मैं आपसे बात कर रहा हूँ, अभी मेरे फोन पे नॉन स्टॉप लोगों के मैसेजेस आ रहे हैं, राइट, कंग्रेचुलेटिंग। दीक्षांत, मैं कहूंगा कि इससे बड़ी खुशी नहीं कुछ हो सकती। एग्जैक्टली सर, आज आपने कल तो वेस्टइंडीज की नींद नहीं उड़ी हुई थी, कल हम ही लोगों को एक्साइटमेंट था कि कल क्या होने वाला है, कल क्या होने वाला है। वी वाज लाइक कि एक दूसरे से पूछ रहे थे फोन करके, तुझे पता है क्या होने वाला है कल, तुझे पता है कल क्या होने वाला है, मतलब एक दूसरे को तसल्ली दे रहे थे हम लोग। बट आज कॉम्पिटिटर्स की नींद उड़ गई है। देखिए, कॉम्पिटिटर कोई बुरा नहीं होता। यस सर, राइट, कंपटीशन हर जगह में होना चाहिए और कंपटीशन को कभी नेगेटिव वे में नहीं लेना चाहिए। मैं कंपटीशन को हमेशा पॉजिटिव में कि अगर कुछ कंपटीशन अलग करता है तो वो हमें एक चुनौती वर्ड या चैलेंज वर्ड नहीं मैं कहना चाहूंगा, वो हमें एक्साइट करता है कि हम कुछ बेहतर करें। देखिए, जब इंडिया में कंपटीशन नहीं था तरफ बजाज, लेमरेटा, प्रिया और विजय सुपर स्कूटर चलते थे, कंपटीशन नहीं था तो सिर्फ प्रीमियर पद्मनी और एम्बेसडर गाड़ियां चलती थी। जब कंपटीशन आया, अगर उन कंपनियों ने अपने आप को इंप्रूव किया होता तो आज भी वो मार्केट में होते, पर जो इंप्रूव नहीं करता शायद नहीं रह सकता। तो आई ऑलवेज गिव रिस्पेक्ट टू माय कंपटीशन और जो इस इंडस्ट्री में है, क्योंकि इंडस्ट्री ये इतनी बेहतरीन इंडस्ट्री है, ऐसा ही नहीं है कि सिर्फ वेस्टीज रहेगी। मेरी हमेशा ये दिली इच्छा रहती है कि जो भी कंपनीज डायरेक्ट सेलिंग में है वो अपने आप को सेल्फ रेगुलेट करें, वो अपने आप अपने डिस्ट्रीब्यूटर्स को फोकस करें। क्योंकि देखिए, एक व्यक्ति का एक गलत एक्सपीरियंस वो पूरी इंडस्ट्री को गलत नाम दे सकता है। सो जो मेरा आज के दिन पे रोल रहेगा एज अ चेयरमैन ऑफ द जो डायरेक्ट सेलिंग काउंसिल ऑफ एसोचैम है, उसके अंदर भी ये रहेगा हमारी इंडस्ट्री को और रिकॉग्निशन कैसे मिले, कंपनीज बेहतरीन तरीके पे काम करें, क्योंकि इस इंडस्ट्री के थ्रू हम करोड़ों लोगों की जिंदगियां बदल सकते हैं। Exactly, सर। अकेली, बल्कि बाकी सब कंपनियां अगर हाथ मिला के चलेंगी, अगर हमसे कुछ सीखेंगी, हम उनसे सीखेंगे, तो इससे डायरेक्ट सेलर्स यानी कि डिस्ट्रीब्यूटर्स की जिंदगी बदलेगी और वही हमारा मकसद है। अगर सर, सॉरी सर, मैं कह रहा हूं कि अगर हमारे से कुछ लर्निंग मिल सकती है हमारे कंपटीशन या सेम इंडस्ट्री के लोगों से, या हमसे कुछ नॉलेज मिल सकती है, वो नॉलेज देके हमें बहुत खुशी होगी। थैंक यू सर। एंड सर, थर्ड क्वेश्चन पे आते हैं। जैसे कि सर, वेस्टीज हमेशा बात करता है प्रिवेंशन की, एंड डिस इन्फेक्शन रेंज आज जो आपने एश्योर नेचुरल सैनिटाइजर मास्क इसके बारे में जो भी आज आपने प्रोडक्ट्स के बारे में आज बात करी है जो आपने लॉन्च किए हैं, सर इसके पीछे क्या थॉट प्रोसेस रहा था वेस्टीज का, या फिर कब से इसकी प्लानिंग चल रही थी, या फिर आपका क्या इस पे थॉट प्रोसेस था इस रेंज के बारे में थोड़ा सा सर बताएं, क्योंकि सभी लोग आज सुन रहे हैं, लाखों करोड़ों लोग सर देखेंगे इस वीडियो को, तो सभी लोग इस रेंज के बारे में बेसिकली आपका क्या थॉट प्रोसेस था। मैं आपको कहूंगा कि हम सैनिटाइजर के ऊपर काफी देर से काम कर रहे थे और मार्केट में जनरली सैनिटाइजर आते थे 20 ml या 30 ml के छोटे छोटे और उनकी प्राइस बहुत कम होती थी। हमारे यहाँ पे क्योंकि हम पीवी देते हैं, हमारे जो मिनी डीएलसीपी एंड डीएलसीपी को जो हम कमीशन भी बांटते हैं, उनकी भी कमीशन में ला के लगभग 43% हमारी टोटल कमीशन बढ़ती है, तो उससे प्राइसिंग हमारी फिक्स नहीं बैठ सक रही थी कि जो हम सही प्राइस पे दे सके। हमारा, सच बात बताऊंगा, महंगा पड़ रहा था तो हम उसके ऊपर डेलिब्रेट कर रहे थे कि चलो ठीक है, वील वर्क ऑन इट। पर जैसे COVID-19 का टाइम आया, राइट, तो इमिजिएटली इसकी मार्केट बूम हुई। मार्केट बूम जरूर हुई, पर हमने एक चीज का एहसास किया कि COVID-19 15 दिन में खत्म नहीं होगा, एक महीने में खत्म नहीं होगा, अब ये चलेगा बहुत लंबा। अगर चलेगा तो इसकी डिमांड लोगों को बढ़ेगी। आप मानोगे नहीं, हमारे R&D सेंटर ने और हमारे पार्टनर्स ने दिन रात लॉकडाउन के अंदर इसके ऊपर काम किया कि बेहतरीन से बेहतरीन रेंज हम कैसे दे सकते हैं। तो ये उन लगभग 25 दिनों का नतीजा है
जिसके अंदर ये सारे के सारे प्रोडक्ट फॉर्मुलेट हुए, इनके लाइसेंस लिए गए, इनके सब कुछ अप्लाई किया गया, ताकि हम अपने लोगों को कैसे ये बेहतरीन प्रोडक्ट दे सकते हैं जिसके करके उनका जीवन जो है, क्योंकि देखिए अगर पैसा आपने बहुत कमा लिया और जीवन ही नहीं है तो उस पैसे का कोई मकसद नहीं है, तो आपका जीवन हम कैसे सुरक्षित बना सकते हैं, राइट? उसके करके ऊपर हमने देखा, हमने कहा जो N95 के जो मास्क आ रहे हैं वो ज्यादा देर तक रीयूजेबल नहीं है, मैं खुद यूज कर रहा था, उसके साथ होता क्या था कि दो दिन डालने के बाद मेरे यहाँ पे वो जो पेपर या किसी चीज के बने हुए थे यहाँ पे इरिटेशन शुरू हो जाती थी, थोड़ा भी अगर पसीना आ जाए, सो दैट्स व्हाई वी फाउंड आउट समबडी जिन्होंने फिनोमिनल स्टडी के बाद जो ये मास्क बनाए हैं, जो क्लॉथ हैं, जो वॉशेबल हैं, इजिली ब्रीदेबल हैं, क्योंकि उसमें से घुटन लोगों को होती थी, ब्रीद नहीं कर सकते थे, आदत भी नहीं थी, तो वी डिड ओवरनाइट लॉट्स एंड लॉट्स ऑफ वर्क, ताकि हम अपने डिस्ट्रीब्यूटर्स को, हमारे जो फैमिली मेंबर्स हैं उनके जीवन को कैसे सुरक्षित रख सकते हैं और बेहतरीन कैसे प्रोडक्ट दे सकते हैं। इससे आपको एक चीज का एहसास होगा कि हमारा स्पीड ऑफ एक्शन कितना तेज है। एग्जैक्टली सर, लोग प्रोडक्ट नहीं दे सक रहे और हम नए प्रोडक्ट डेवलप करके उनको लॉन्च कर रहे हैं, सो दैट इज कलेक्टिव अमेजिंग सर की है, एंड आई वुड लाइक टू थैंक, अमेजिंग, थैंक यू, अमेजिंग सर, थैंक यू सो मच, थैंक्स फॉर दिस रेंज, अमेजिंग रेंज सर। एंड सर कमिंग बैक टू फोर्थ क्वेश्चन, मैं आज आपसे जानना चाहूंगा, ये इसका आंसर मैंने बहुत लोगों से लिया, बट आज आपकी थिंकिंग जानना चाहूंगा इसके बारे में, व्हाट इज द फ्यूचर ऑफ यूथ सर, व्हाट इज द फ्यूचर ऑफ यूथ इन नेटवर्क मार्केटिंग और माइट बी इन डायरेक्ट सेलिंग वेस्टीज, what is the future of youth and what is the standard set by Mr. Bali for youth? देखो मैं एक बात कहूंगा, इस क्वेश्चन के ऊपर एक क्वेश्चन पूछना चाहूंगा। Yes sir. अगर डायरेक्ट सेलिंग नहीं होगी तो यूथ का फ्यूचर क्या होगा? नौकरियां हैं? नहीं सर। राइट, जो नौकरी कर रहे हैं उनके गले पे तलवार लटकी हुई है कि कब जाएगी, खर्चे उतने हैं, घर का किराया उतना है, कोई मकान मालिक किराया कम नहीं कर रहा, बिजली प्रोवाइड करने वाली कंपनियां बिजली के रेट कम नहीं कर रहे, लोगों की पेट्रोल के रेट बढ़ रहे हैं, उसके ऊपर सेस लग गए, राइट, सैलरियां लोगों की कंपनियां कट कर रही हैं, आगे आने वाले वक्त में क्या होगा? पुरानी सैलरी में जाने के लिए ही जो आज कमा रहे थे COVID-19 से पहले, उस अब उनके डिडक्शन हो गए। एक मेरा दोस्त है, डॉक्टर है, कैन यू बिलीव उसकी सैलरी जो है उस हॉस्पिटल में, जाने माने हॉस्पिटल में काम करता, उसकी 70% सैलरी कट की गई है, यानी कि उस सैलरी पे जाने के लिए उनको कम से कम अगले 4 या 5 साल लगेंगे, और उससे कहीं ऊपर यूथ अगर वेस्टीज में काम कर लेगा तो कहां चला जाएगा? देखिए अगर ये यूथ के लिए कैरियर सेफ ना होता, इंक्लूडिंग यू एंड सो मेनी ऑफ अवर यूथ वुड नॉट हैव बीन सो सक्सेसफुल। आप मुझे बताइए, आपके चेक के अंदर COVID-19 के अंदर कितना डिप आया? क्या जीरो हुआ? नो सर। ओके, 30-40% कम हुआ होगा, बट इस करंट मंथ में इट इज ऑलरेडी मस्ट बी क्रॉसिंग द हाईएस्ट एवर। एग्जैक्टली सर। सिस्टम इज स्टेबल, कंपनी इज स्टेबल। अगर कंपनी स्टेबल ना होती, नहीं खुली होती, एक्सपेरिमेंटेशन हो रही होती, तो वहां पे यूथ के कैरियर के साथ खिलवाड़ होता। हमारे यहां पे पिछले 16 साल से जो हम चल रहे हैं, एक दिक्कत 16 साल में कभी नहीं आई। ये ऊपर परवरदिगार का, भगवान का मैं शुक्रिया अदा करना चाहूंगा। सो द कंपनी इज स्टेबल, पे आउट्स आर हैपनिंग रेगुलरली, सो मेनी यूथ हैव बिकम सक्सेसफुल, और बेस्ट बात क्या है, चलिए यूथ अपने लिए अगर कैरियर सिलेक्ट कर रहा है, हमारे यहां पे तो कितने ऐसे लोग हैं जिन्होंने, फादर ने अगर वेस्टीज को शुरू किया, जब उनके बेटे ने ग्रेजुएशन पास की या MBA पास किया तो उन्होंने कहा कि कोई नौकरी करने की जरूरत नहीं, यू हैव गॉट टू बिल्ड योर वेस्टीज बिजनेस। सो दैट इज अ काइंड ऑफ अ सिक्योरिटी विच इज गोइंग टू बी देयर। लुक, द वर्ल्ड इज चेंजिंग वेरी फास्ट, राइट? हर वक्त में कभी बदलता रहता है, कभी कंप्यूटर साइंस बहुत अच्छा बिजनेस हो जाता है,
कभी एमबीए की बहुत अच्छी जरूरत होती है, कभी डॉक्टर इंजीनियर, या कुछ ना कुछ ट्रेंड ऑलवेज कीप्स ऑन चेंजिंग, राइट? सो द ट्रेंड विच इज ऑलवेज गोइंग टू बी देयर इज कॉल्ड मनी, वेल्थ. वेस्टीज से ज्यादा वेल्थ कहां मिल सकेगी, राइट? विद द न्यू आत्मनिर्भर मार्केटिंग प्लान आप खुद देखेंगे, यूथ हो या ओल्ड हो, यू नो वी हैव गॉट पीपल जिन्होंने 70 साल की उम्र में वेस्टीज को शुरू किया और आज के दिन पे वो आमदनी पा रहे हैं जो उन्होंने अपनी पूरी जिंदगी में नहीं पाई थी. हमारे यहां पे 19 साल के लड़के हैं जो 2.5 लाख रुपए कमा रहे हैं, राइट? पीपल दोज हु हैव चोजन दिस कैरियर फॉर 5 और 6 इयर्स अभी इसके अंदर है, 6 से लेके 7 से लेके 8 लाख या 10 लाख से ऊपर की आमदनी पे जा चुके हैं. सो वेस्टीज इज एब्सोल्युटली अ सेफ ऑर्गेनाइजेशन. देखिए, ऑर्गेनाइजेशन होनी चाहिए जो विजनरी हो, जो लोगों के दर्द को समझती है, लोगों के बारे में सोचती है. मेरा ख्याल से जिस प्रकार की हमारी सोच है, जिस प्रकार का हमारा इंटरेक्शन है, जो हमारा सपोर्ट है हर चीज के मामले में, यूथ डज नॉट हैव टू वरी अबाउट एनीथिंग. आई कैन अश्योर दैट देयर कैरियर इज एब्सोल्युटली सेफ, राइट? यहां पे सिर्फ एक ही रास्ता जाता है, वो जाता है आगे, और हमारी गाड़ी में कोई बैक गियर नहीं है. यस सर, ट्रू सर. सो सर, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन सर. सर, एक प्रोफेशनल मिस्टर बाली को हर बंदा जानता है. व्हाट इज यू एग्जैक्टली, हर बंदा जानता है. सर, अगर आप बताना चाहें बिहाइंड द सीन्स, आपकी पर्सनल लाइफ के बारे में थोड़ा सा जानना चाहते हैं सर. आप किस तरीके की बुक्स पढ़ते हैं, या फिर अगर आप कोई मूवीज देखते हैं तो आप मूवीज देखते हैं या नहीं देखते, या फिर अगर आप थोड़ा सा पर्सनली सर अपने बारे में बताना चाहें तो व्हाट इज बिहाइंड यू. आई एम अ वेरी सिंपल मैन. मेरे को लोगों को दे के खुशी मिलती है, मैं कभी किसी से एक्सपेक्ट नहीं करता, राइट? मेरे घर में जितने भी सर्वेंट्स हों, पर आज के दिन पे भी अपने जूते मैं खुद पॉलिश करता हूं, सुबह उठ के अपनी चाय खुद बनाता हूं, राइट? हर समय अपनी एक अलग धुन में रहता हूं, सोचता रहता हूं कि वेस्टीज के बिजनेस के अंदर हम और बेहतर क्या कर सकते हैं. आई डू कॉट लॉट ऑफ प्लानिंग. मेरे कैलेंडर में कोई भी अगर कोई मीटिंग होती है, किसी ने कह दी, तो उस मीटिंग का टाइम मैं हमेशा रिकॉर्ड करके, उस मीटिंग में मुझे क्या आज बात करनी है, लोगों से कैसे करना है, वो मेरा पहले ही सुबह उठ के प्लानिंग कर लेता हूं. सुबह उठते ही जो आईफोन के अंदर नोट्स का सेक्शन होता है, उसके अंदर मैं टू डू लिस्ट कि आज मुझे क्या काम करना है उसको जरूर बनाता हूं, और उसको रिलीजियसली फॉलो करता हूं. टाइम का बहुत पंक्चुअल हूं, राइट? मैं कभी किसी को एक मिनट भी अगर लेट कराऊं, अगर मेरे को लेट हो गया तो मैं उनको हमेशा सॉरी बोलूंगा. जिंदगी में हमेशा मैं वक्त से पहले ही पहुंचा हूं, कभी लेट नहीं पहुंचा. ये मेरी हैबिट कह लो. अब थोड़ा सा पर्सनल साइड पे, आई लव टू रीड मोटिवेशनल बुक्स ऑन लीडरशिप, जिसके करके मैं लोगों को एजुकेट कर सकूं और कुछ दे सकूं. आई लव टू लिसन टू म्यूजिक. म्यूजिक का मैं बहुत बड़ा फैन हूं. आई लव सूफी म्यूजिक, आई लव गजल्स, आई लव पंजाबी म्यूजिक ऑल्सो. आजकल जो मेरा फेवरेट जो नंबर चल रहा है, वो कौन सी मूवी थी जिसके अंदर अक्षय कुमार थे और अफगानिस्तान में जो लड़ाई हुई थी, जिसका गाना सर वो जिस जो उस पे सर एयरलिफ्ट, नहीं नहीं एयरलिफ्ट नहीं, जिसके अंदर इट वाज की जो 50 लोग थे वो फंस गए थे एक किले के अंदर और उन्होंने फाइट की थी. चलिए, उसका जो गाना है तेरी मिट्टी इज समथिंग व्हिच आई, ओके ओके ओके, राइट? ओके ओके, केसरी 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 सर, केसरी केसरी की मैं बात कर. I love to watch Hindi movies, पर मैं ज्यादातर Netflix देखता हूँ. Netflix के अंदर English action movies मुझे पसंद है, क्योंकि I'm a man of action, right? Yes, sir. Wild movies पसंद नहीं है, but I love detective, I love action movies, I love documentaries. Documentaries से मुझे बहुत कुछ सीखने को मिलता है. मैं
अकेला रहना बहुत पसंद करता हूँ अपने टाइम के अंदर, क्योंकि वो मेरा टाइम होता है. मुझे जंगल बहुत पसंद है, राइट. मैं जंगलों में घूमना मुझे बहुत अच्छा लगता है. पहाड़ बहुत पसंद है. मुझे, आप सबको पता है कि शायद, कार्स बहुत पसंद है. मुझे मोटरसाइकिल बहुत पसंद है. आई लव टू राइड, क्योंकि जब मैं मोटरसाइकिल राइड करता हूं तो शायद मुझे लगता है कि आजादी की फीलिंग, राइट. वाओ. ये मेरे एक लास्ट पॉइंट जो मैं कहना चाहूंगा कि मैं बहुत एग्रेसिव हूं, राइट. एग्रेसिव मैं किसी और के साथ नहीं दिखाता. मेरे लिए मापदंड मैं खुद हूं. जो मैं कल कर चुका था, आज उसको बेटर कैसे करता रहता कर सकूंगा और करूंगा, यही मेरा चैलेंज हमेशा रहता है. शायद उसी के करके वी आर एबल टू कम अप विद न्यूअर एंड बेटर थिंग्स. सो दैट इज ब्रीफली अबाउट मी. आई लव डॉग्स. ये तो कहना भूल गया. वाओ. आई हैव गॉट 12 डॉग्स, राइट. 12. हाँ, जिनमें से 10 लैब्राडोर हैं, एक स्ट्रे है और एक मेरे पास साइबेरियन हस्की है. सो आई लव एनिमल्स, आई लव किड्स. वाओ सर. सर थैंक यू सर. सर जैसे जनरली हम सब जानते हैं आप बहुत ट्रेवल करते हैं एंड आप बहुत सक्सेसफुल भी हैं, तो सर हम लोग जानना चाहेंगे कि एक जो सक्सेसफुल इंसान होता है उसकी दिनचर्या क्या होती है सर. जैसे आप बहुत सफल इंसान है सर, तो आपकी दिनचर्या क्या है और एक जो सफल व्यक्ति होता है उसकी दिनचर्या कैसी होती है सर. देखो I'm sorry. व्यक्ति सफल तब बनता है जब वो डिसिप्लिन्ड आदमी होगा. इनडिसिप्लिन के साथ कभी सफलता नहीं मिल सकती. अगर सफलता मिलेगी भी तो वो थोड़ी देर तक रहेगी. एंड अ सक्सेसफुल पर्सन जो होता है वो एक क्रीचर होता है ऑफ हैबिट्स, क्योंकि उसकी गुड हैबिट्स इतनी पक चुकी होती हैं कि उसके बियॉन्ड वो जा ही नहीं सकता. आई विल टॉक अबाउट माई सेल्फ. आई Always love to get up early in the morning, right? जैसे आज भी 5:30 बजे उठा था, कल सुबह मैं 3:30 बजे का उठा हुआ था. So मेरे लिए 5 या 6 घंटे नींद maximum काफी होती है पूरा अगला जो है 18 घंटे काम करने के लिए. I do things systematically. कि अगर कोई चीज कहां पड़ी है, अगर मेरे से कोई पूछ ले, मुझे पता होता है, क्योंकि उसकी जगह कभी बदलेगी नहीं. So वो सफलता के लिए बहुत चाहिए. सिमिलरली जैसे मैं कहूं कि अगर आप मेरा लैपटॉप बैग देखेंगे, अगर मेरे को आप पूछेंगे कि ये चीज कहां है, मेरे को खोल के देखना नहीं पड़ेगा, हाथ डालूंगा उसको ले आऊंगा. यानी कि इट इज अ हैबिट व्हाट यू क्रिएट, राइट. अगर आप एक सक्सेसफुल रूटीन रखेंगे, अगर आप अपने डे को प्लान कर लेंगे, देखिए हर एक के पास 24 घंटे हैं, कभी दिन में 25 घंटे नहीं हो सकेंगे, पर उन 24 घंटों को आप बेस्ट यूटिलाइज कैसे कर सकते हो. मैं अपना टाइम नहीं वेस्ट करता. अगर हमारे पास कोई लीडर भी आए बैठे, आइए सर, आई गिव देम फुल रिस्पेक्ट. एक सक्सेसफुल पर्सन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि हर एक व्यक्ति को रिस्पेक्ट दे, वो छोटा हो या बड़ा हो. अगर आप लोगों को रिस्पेक्ट देंगे तभी लोग आपको रिस्पेक्ट देंगे. अगर मैंने मेरी बैक टू बैक मीटिंग्स चलती है, कई बार लंच खाने का टाइम नहीं मिलता, तो जब मेरी मीटिंग्स चल रही होती है, जब व्यक्ति आए तो उनसे हाल चाल पूछ के, हाँ जी हुक्म कीजिए, क्या काम है, वो काम बताते हैं. Yes, sir. 1, 2, 3, 4 उनका सबका सोल्यूशन दिया, जो करवाना है वो करवाया, और बताइए. उन्होंने 5 मिनट हाल चाल इधर उधर का कहा, ओके सर, थैंक यू सो मच, आई एम सॉरी, आई हैव गॉट अनदर मीटिंग. ये नहीं कि बैठ के मैं गप्पे मारता रहूं और वक्त अपना बर्बाद करूं और लोगों का भी बर्बाद करूं. सो ये सफल पर्सन का ये क्या चीज है, ये है फोकस. कि आपको जो काम करना है, आपको कितने टाइम में करना है, आपको उसका फोकस है. ये नहीं कि आपकी दूसरी अगली मीटिंग है जिससे मिलना है, आप डीफोकस होके इस मीटिंग में ज्यादा टाइम लगा दो और उस पे कम लगाओ. सो आई थिंक सो एनीबॉडी जो डिसिप्लिन अपनी हैबिट्स को स्ट्रांग कर ले और अपने काम के ऊपर फोकस कर ले, वो डेफिनेटली सफल बन जाएगा. इसके लिए कोई जादू मंत्र, गुरु मंत्र कुछ नहीं चाहिए. सिर्फ अगर आप अपनी आदतों के गुलाम बन गए, जो आपकी आदतें अच्छी हैं, यू विल डेफिनेटली बी सक्सेसफुल. थैंक यू सर. एंड सर
जैसे कि हम सबको पता है आप ट्रैवल करते हैं और 5-star होटल्स में भी जाते होंगे सर, और वहां पर खाना भी खाते होंगे सर। सर एक सीक्रेट पूछता हूँ छोटा सा, कि क्या गौतम बाली सर को भी स्ट्रीट फूड खाने का मन करता है, या फिर अगर उनको कभी गोलगप्पे खाने का मन करता है या फिर कुछ भी, तो वो कैसे मैनेज करते हैं, वो कहाँ जाते हैं, या फिर वो जाते हैं नहीं जाते हैं, या वो मंगा लेते हैं? ये तो आप राज की बात पूछ रहे हो। फूड आज के दिन पे मैं बहुत कम खाता हूं। मूर्थल के पास एक हल्दीराम है जो मेरा एक फेवरेट जॉइंट है। वो क्यों? क्योंकि हमारी जो बद्दी में फैक्ट्रीज हैं, जब भी वहां से वापस आता हूं तो मैं वहां पे पापड़ी चाट या आलू टिक्की जरूर खाता हूं विद चने। और एक जो राज की बात मैं आज सबको बताना चाहूंगा, मेरा फेवरेट जो फूड है वो है छोले भटूरे। अगर आप मेरे को वाह, ब्रेकफास्ट पे खिलाओगे, मेरे को लंच में भी ब्रेकफास्ट खिला दोगे और डिनर में भी छोले भटूरे खा लोगे, मैं तीनों टाइम वो खा सकता हूँ। सो दीज आर द काइंड ऑफ थिंग्स व्हिच आई लव। कभी कभी देखिए, हमारे देश की क्यूजीन इतनी अलग है एंड इट इज सो डिफरेंट कि अगर आपको वो उबली हुई छल्ली मिलती है जिसको भुट्टा कहते हैं, उसका टेस्ट अलग होता है नमक और मिर्ची लगा के। पापड़ी चाट, गोलगप्पे, ये सब बहुत अलग हैं। लाजपत नगर में जो मोमोज मिलते हैं वो बहुत टेस्टी है, राइट? अभी तो वक्त नहीं मिलता, जब वक्त मिलता था तो नारायणा में जो परांठों पराठास की दुकान है, राइट, छोटी छोटी यस सर। आप गाड़ी में जाके बैठो वहीं पे पराठा आता है, वो भी हम कभी कभी जाके करा करते थे। तो ऐसा फूड मेरे को जरूर पसंद आता है, बट आई प्रेफर नाउ टू ईट हेल्दी, राइट? ज्यादा कर, क्योंकि इतना ट्रैवल हो चुका है, तभी आज के दिन पे मैं घर का खाना ज्यादा प्रेफर करता हूँ एज कंपेयर टू ईटिंग आउट नाउ। पर ट्रैवल करते हैं तो वाह, उसको मैनेज नहीं कर सकते, पर जब दिल्ली में होता हूं तो घर का ही खाना खाता हूं। वाह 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 सर, आज आपका पता लग गया है फेवरेट फेवरेट स्पॉट्स, अब वहां पर जाकर खाएंगे और सेम फूड के साथ सर आपको टैग भी करेंगे। तो सर, डेफिनेटली कमिंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, एंड सर ये क्वेश्चन प्लीज सर, मैं पर्सनली, मेरा नहीं है ये क्वेश्चन, सारे यूथ का है, और इसके बाद मैं आपको टेक्स्ट करके नाम भी बता दूंगा कि किस किस ने मुझसे ये क्वेश्चन बोला है पूछने के लिए। सर, आप बहुत ज्यादा पैशनेट हैं ट्रैवलिंग के लिए, और आप घूमने भी जाते हैं, बाइकिंग करने भी जाते हैं, आपको बहुत शौक है बाइकिंग का। तो सर, यूथ की एक छोटी सी डिमांड थी आपसे, कुछ बताइए। क्यों ना आप कोई एक ऐसी ट्रिप प्लान करें फ्रॉम हेड ऑफिस टू एनीवेयर, एक बाइकिंग ट्रिप वेस्टिजियंस के लिए, एक यूथ के लिए, जिसमें आज लाखों करोड़ों यूथ आपकी ये वीडियो देख रहा है और आगे देखेंगे भी। तो उन सब की यही डिमांड थी कि एक ऐसी ट्रिप आपके साथ प्लान की जाए, वेस्टिजियंस के साथ प्लान की जाए, तो हम आपके साथ चल सके। दैट्स अ वेरी गुड आइडिया, आपने अच्छा सजेशन दिया जिसमें मेरा भी शौक पूरा हो जाएगा और आप लोगों का साथ भी मिल जाएगा। पर उसके लिए एक कंडीशन हम जरूर रखेंगे, क्योंकि तो मैं हमेशा कहता हूं राइड सेफ, राइट? यस सर, जो राइड करेंगे दे विल हैव टू हैव ऑल राइडिंग गियर, हेलमेट्स, ग्लव्स, राइट, आपकी राइडिंग पैंट्स जो कुशनड हो, ताकि कल को खुदा ना खास्ता कोई अगर आदमी के साथ हादसा हो जाए तो उसको कोई चोट ना आए। मैं आपको बताऊंगा यस कि सर। लास्ट ईयर 19 मई को मैं था किर्गिस्तान में, राइट? किर्गिस्तान में मैं डर्ट बाइकिंग कर रहा था, और जैसे हमारे ओके, यहाँ पे सड़कों पे गायें घूमती हैं, तो वहां पे किर्गिस्तान में एक सड़कों पे घोड़े घूमते हैं, क्योंकि जंगली घोड़े बहुत हैं। तो 6 दिन का राइड था, 5 दिन सफलतापूर्वक राइड करने के बाद हम हाईवे पे जा रहे थे और सड़क के साइड पे थे घोड़े। जैसे पहला मोटरसाइकिल निकला और दूसरा मैं आने लगा, पहले मोटरसाइकिल के निकलते ही वो बिदक गए और वो भाग के सड़क के ऊपर आ गए। मेरा एक्सीडेंट उनके साथ हो गया, घोड़े के साथ मेरा मोटरसाइकिल टकरा गया, राइट? आई फेल डाउन, हेलमेट डाली थी तभी मेरा सिर बच गया, मैंने पूरा बॉडी आर्मर डाला था तभी मैं बच गया, तब भी मेरी रिब्स जो थी वो क्रैक हो गई। मैं बच इसलिए सका, कुछ पंक्चर नहीं हुआ, क्योंकि हमने सेफ्टी गियर पूरा डाला था। सो इसीलिए वी वुड लव टू हैव अ राइड,
बट मैं चाहूंगा कि जितने हमारे यूथ हैं दे शुड ऑलवेज बी सेफ, क्योंकि ना ही सिर्फ वेस्टीज का बल्कि पूरे वतन की नजर उनके ऊपर है जिन्होंने वतन को आगे लेके जाना है। एग्जैक्टली सर, एवरीवन वांट्स कि जितने भी मतलब वेस्टीजियंस हैं, यूथ है, ये लोग भी बहुत पैशनेट है बाइकिंग के लिए, कार्स के लिए, तो एक ऐसा इनिशिएटिव चाहते थे आपकी तरफ से जो आप ऑफिशियली अनाउंस करें हम सब के लिए, हम सब लोग आपके साथ पार्टिसिपेट कर सके और हम भी उस शौक को पूरा कर सके आपके साथ। डेफिनेटली, मेरा ख्याल से जैसे आप बात कर रहे हैं दीक्षांत जी, एक मेरे को आइडिया आ रहा है, अगर हम दिल्ली से आगरा जाएं, राइट? डन सर, डन। एक्सप्रेस वे के थ्रू जहां पे ट्रैफिक भी नहीं होता और इतना खतरा भी नहीं होता, राइट? और आप आराम से, मर्जी से, धीरे आराम से चल के आप जा भी सकते हैं, एंड वी कैन डू वन डे अप डाउन, या एक दिन वहां पे रह के नेक्स्ट डे हम वापस आ सकते हैं। सर डन, डन सर, डन। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच सर। वी विल डेफिनेटली प्लान वन। यस सर, वी आर वेटिंग सर, वी आर ईगरली वेटिंग। एंड अब जैसे कि हमारा सर, सॉरी सर, हेलो, डन सर, डन सर। जैसे कि हमारे शो का एक क्राइटेरिया है, जैसे अभी हमने क्वेश्चंस जो आपसे पूछे हैं वो क्वेश्चंस अब ओवर हो चुके हैं, एंड लास्ट में हम अपने गेस्ट, जो भी हमारे गेस्ट होते हैं, उनसे एक रैपिड फायर राउंड रखते हैं हम लोग। उसमें एक वर्ड मैं आपको बताऊंगा, जो भी आपके इंस्टेंटली दिमाग में आएगा आपको बस वो एक वर्ड बोलना है। फन सर। ओके, स्टार्ट करें सर। ओके, स्टार्टिंग। मिस्टर ऑफ मिलान। ब्यूटी। इम्यूनिटी। लॉन्ग लाइफ। कन्वर्स सर। सुपरदाय। पैशन। पैशन या ड्राइविंग फोर्स। ओके, दीपक सूद सर। बंडल ऑफ एनर्जी। वाव, इंडिया। ग्रेट कंट्री, द बेस्ट कंट्री। विजन, विजन। लॉन्ग टर्म, नेवर शॉर्ट टर्म। एंड लास्ट, ओके, एंड लास्ट एंड फाइनल, वेस्टीज। मोर देन माय लाइफ, आई लिव। थैंक यू, थैंक यू सर, थैंक यू सो मच, एंड अमेजिंग आंसर सर, और बहुत अच्छा लगा आज आपको सर। अब लास्ट में इसको खत्म करने से पहले मैं एक मैसेज आपका इस पूरे यूथ को, क्योंकि आज हमारे को सर नॉट ओनली वेस्टीजियंस, आज हमारे को इंडियंस भी देख रहे हैं, जो लोग वेस्टीज में एसोसिएटेड नहीं है, जो लोग अब आने वाले टाइम पर वेस्टीज के साथ एसोसिएट होंगे, और पूरा यूथ, सब लोग आज आपको देख रहे हैं, और आज एक बहुत बड़ा दिन है, हमने 16 इयर्स कंप्लीट किए हैं, तो एक मैसेज सर मैं आपका चाहूंगा, हम सभी लोगों के लिए एक मैसेज। देखो, एक चीज कही जाती है कि सपूत के लक्षण उसके पालने में नजर आ जाते हैं, राइट? यस सर। और यूथ को सफल होना है तो उनको एक जल्दी शुरुआत करनी है। ये मत सोचें कि मैं यंग हूं, अभी तो पूरी जिंदगी पड़ी है, आगे चल के कर लेंगे, ये वक्त कभी दोबारा नहीं आएगा, और हम अभी एंजॉय कर लें, मस्ती मार लें, काम करने के लिए तो पूरी जिंदगी पड़ी है, अगर ये सोचोगे तो नहीं। जैसे मैं हमेशा कहता हूं कि अगर आप ध्यान से देखो, अगर सचिन तेंदुलकर भी क्रिकेटर बने, अगर वो 20 साल की उम्र में प्रैक्टिस करना शुरू करते तो शायद कभी इतने अच्छे क्रिकेटर ना बनते। जो एथलीट्स बनते हैं उनको 10-11 साल की उम्र में ही सिलेक्ट कर लिया जाता है, उनको ट्रेन किया जाता है, तभी जाके वो बेहतरीन एथलीट्स बनते हैं। आपने अपने लिए बेहतरीन कैरियर शुरू करना है। मैं आप लोगों को सिर्फ अपना एग्जाम्पल देना चाहूंगा। I've always been a achiever, right? जिस भी काम में कर गया, नौकरी में गया, कॉन्टिन्यूसली ग्रोथ की, हमेशा एग्रेशन रखा, बिकॉज मेरा लक्ष्य क्या था कि मैं 45 साल एज में रिटायरमेंट ले लू। मैं कभी 60 साल की उम्र की रिटायरमेंट के बारे में सोचता था। दैट्स वाई इन माय यूथ ऑल्सो, यू नो, मैंने अपना कैरियर किया था 23 साल की उम्र में, और 32 साल की उम्र में मैं नेशनल
सेल्स मैनेजर था, राइट? सो वो जो समय है, जो यूथ जो उसे अभी पकड़ लेगा, सो आप बैलेंस लाइफ इज एब्सोल्युटली गोइंग टू बी एब्सोल्युटली कंफर्टेबल, यू लिव अ रॉयल लाइफ. व्हाई? बिकॉज जब एक घड़ा कच्चा होता है, पका नहीं होता, वो अच्छी तरह अब्सॉर्ब पानी कर सकता है. तो यू आर यंग, यू आर फ्लेक्सिबल, क्योंकि एक उम्र के बाद आदमी का सीखना बंद हो जाता है. बट यू आर एब्सोल्युटली मेड अप ऑफ द राइट मिट्टी. आपके अपलाइन आपके कुम्हार हैं, वो जिस तरह की पिक्चर बनाना चाहे आपकी बना सकते हैं. इन यू हैव गॉट वंडरफुल लीडरशिप. So mold yourself correctly and the future belongs to you. समय को बर्बाद मत करना. No if, no but. Right? The path is absolutely clear for you. Go ahead, create your life. आपके parents आपके लिए proud होंगे, समाज आपका proud होगा और लोग आपके मिसाल देंगे. Thank you, sir. Thank you so much. Thanks for having you in our first episode. And बहुत मजा आया सर आपके साथ बात करके, आपकी visions को जान के. और thanks for coming, sir. And ऐसे ही देखते रहेंगे सर आपको इन्हीं सब चीजों के साथ. I hope next anniversary पे आप इससे भी ज्यादा धमाके लाए हमारे लिए. Thanks, sir. Thank you so much. God bless you. Thank you so much, sir. Thanks for coming. नमस्कार सर. Thank you. Thank you. सो गाइज बहुत मजा आया आज हमारे पहले गेस्ट मिस्टर गौतम माली सर के साथ बात करके. और अब मैं अनाउंस करने जा रहा हूं सेकेंड एपिसोड. सो आप लोग तैयार हो जाइए. अब कल हमारा जो सेकेंड एपिसोड है वो है हमारे यूथ आइकन शिवम गोस्वामी जी के साथ. तो आप लोग एक्साइटेड है? अगर एक्साइटेड है तो एक बार यस लिख दीजिए. और कल हम ऐसे ट्रिकिंग क्वेश्चंस शिवम गोस्वामी जी से पूछेंगे. सो स्टे ट्यून्ड एंड सी यू टुमारो 8 PM. बाय बाय. आदाब, सत श्री अकाल, केम छो, नमस्कार, जय हिंद. स्टे होम, स्टे सेफ.